नमस्ते वारिशनगर। वारिशनगर की आवाज आपके द्वार तक। सब कुछ देखा, सब कुछ भोगा, आपके जज्बातों का कोई मोल नहीं। कब तक यूं ही होता रहेगा, अभी नहीं तो कभी नहीं। ये सौदागर आते रहेंगे, है इनको कोई लाज नहीं। कलम उठाकर मिटा दो हस्ती, इससे बड़ा अब कोई तोड़ नहीं। धन्यवाद।